नमस्कार दोस्तों, आज हम लेके आए नया प्रोडक्ट मेडिसिन एपोलो फार्मेसी का। ये आता है पोविडॉन आयोडीन गार्गल 2.0% W/B मीन फ्लेवर का आता है। एंटी वायरल, एंटी बैक्टीरियल, एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी है। 100 ml का आता है, 100 रुपीज़ में। ये कैसे है, इसको लेना है, एक पानी के अंदर इसको डाइल्यूट करना है, स्मॉल अमाउंट, 1 सिप आप दे सकते हैं। ठीक है, सुबह ब्रश करने के टाइम आप कर सकते हैं। गुनगुना पानी के अंदर भी कर सकते हैं, नॉर्मल पानी के अंदर भी कर सकते हैं। और ये रात को एक बार कर सकते हैं, खाना खाने के बाद, सोने के बाद। इसमें गले का जो भी प्रॉब्लम है, टॉन्सिल, रैसेस, रेड रेड जो आता है गले में, कोई भी इन्फेक्शन मुंह के अंदर, ये कम होता है। डेंटल प्रॉब्लम भी कम हो जाता है। ठीक है, धन्यवाद।